अच्छा जी, तो ये देखें, ये है रिव्यू हमारी कॉलोनी का। ये हमारे पास 150 के लगभग जोड़े हैं। ठीक है जी, ये देखें, ये आ गए इधर, ये हैं, ये भी हैं और ये भी हैं और ऊपर भी बैठे हैं। ठीक है, ये देखें, ये भी मटकियाँ हैं। ये बहुत बड़ा सेटअप माशाल्लाह हमने लगाया हुआ है और इसकी प्रोग्रेस भी आपको हमने दिखाई है। ठीक है जी, तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। ठीक है, ये देखें जी, आपका दिल खुश हो जाएगा। ये हमारी कॉलोनी देख के ठीक हो गया। इसमें माशाल्लाह से काफ़ी सारे बच्चे भी हैं, अंडे भी हैं। कुछ मैंने आपको दिखाए हैं, कुछ अभी नहीं दिखा सकते क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो गई है। अल्लाह हाफिज़। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मुअज़्ज़म और आप देख रहे हो मेरा चैनल घूस भूत। ठीक है जी, आज मैं आपको अपनी बजीज़ की कॉलोनी दिखा रहा हूँ। ठीक है, तो इसकी प्रोग्रेस भी आपको चेक कराएंगे और बजीज़ के सारे पेयर भी दिखाएंगे आपको, और ये सब कुछ हम आपको दिखाने वाले हैं आज इस वीडियो में। तो आप देखें और इन्जॉय करें। अच्छा जी, तो पहले हम यूँ करते हैं कि इनको दाना वगैरह डाल लेते हैं। ठीक है जी, ये है जी बाजरा, थोड़ा सा नीचे डाल दें, थोड़ा सा इसके ऊपर डाल दें। नीचे डालने की वजह ये होती है कि जो छोटे चिप्स यहाँ घूम फिर रहे होते हैं वो नीचे से खा पी लेते हैं। ठीक है जी, तो अब ये पानी का बर्तन है, इसको साफ़ करते हैं। पानी का बर्तन साफ़ करके इसमें पानी डालते हैं जी, साफ़, शफाफ और खूबसूरत, ताकि हमारे बजीज़ बीमार ना हो जाएं। ठीक है जी, ये पानी डाल दिया। अच्छा जी, तो अब हम आपको अपनी कॉलोनी की प्रोग्रेस दिखाते हैं। ठीक है जी, पहले ये देख लें, ये हमारी कॉलोनी का व्यू है। ठीक है जी, इसमें 1.5 को जोड़ा है और 120-30 मच्छियाँ लगी हुई हैं। ठीक है, तो मैं आपको इनकी प्रोग्रेस चेक कराता हूँ। अरे भाई, ये जी हमारी पहली मछली, इसमें 3 चिप्स हैं माशाल्लाह से। ठीक है जी, अब दूसरी मछली चेक करते हैं। इसमें सर जी कुछ नहीं है। अब ये तीसरी मछली चेक करते हैं, इसमें 2 चिप्स हैं। ये देखें, 2 चिप्स। ठीक है, तो अब चलते हैं तीसरी मछली के पास। इसमें 1 चिप्स है, 2 एग भी मादी ने दे दिए हैं। और अच्छा जी, ये वाली मछली चेक करते हैं, इसमें कुछ नहीं है। तो आगे चलते हैं। इसमें माशाल्लाह से हमारे पास 3-4 चिप्स हैं। इसमें चेक करते हैं जी, माशाल्लाह माशाल्लाह 6 और 5, 11 एग हैं इसमें। ठीक है, ये देखें, ये 3 चिप्स आए हुए हैं इधर, तो ये हैं तीनों चिप्स, वो एक दूसरे से दाना मांग रहे हैं। ठीक है, चलो इनमें से एक को पकड़ते हैं। ये आ गया। चलो आगे की मटकी चेक करते हैं। ये देखें जी, इसमें कुछ नहीं है। इसमें 4 एग हैं। इसमें 1, 2 चिप्स हैं। इसमें कुछ नहीं है। इसमें माशाल्लाह से 5 और 5, 10 एग हैं। ठीक है जी, ये देख लें आप, 10 एग। अच्छा जी, तो आगे चलते हैं। आगे इसके अंदर 1 चिप्स है और मादा ने फिर से अंडे देना शुरू कर दिए हैं। इस मादी ने 6-7 बच्चे पाल के बाहर निकाले हैं। अच्छा जी, इसमें देखें 4 चिप्स हैं और 6 एग भी हैं। ठीक है, माशाल्लाह। चलिए इसमें देखते हैं, इसमें 4 चिप्स हैं। ठीक है मेरे भाई, माशाल्लाह।
इसमें देखते हैं जी, इसमें कुछ नहीं है। इसमें देखते हैं जी 1 2 3 और ये 4। इसमें 4 पीस हैं। ये वाला पीस मुझे थोड़ा सा मसला लग रहा है इसका, इसको चेक कर लेते हैं तो क्या है इसका। हाँ सही है ये, ठीक है। चलें आगे चलते हैं जी। इसमें कुछ नहीं है। इसमें माशाल्लाह से 2 पीस है। इसमें 6-7 अंडे हैं। अच्छा जी आगे चलते हैं। इसमें 3 पीस हैं माशाल्लाह से। इनको चेक कर लेते हैं क्या कसम है इनको। 4 हैं, बल्कि इसमें 4 पीस हैं। इसमें देखते हैं जी, इसमें कुछ नहीं है। तो चलो आगे चलते हैं। ठीक है, देखेंगे कुछ बैठा है, भाग गया। ये देखें, ये मादा इसको फीड करा रही है। इसमें 3-4 बच्चे भी हैं और अंडे भी अभी पड़े हैं और मादी इनको फीड करा रही है अपने बच्चों को। अच्छा जी, इसमें चेक करते हैं जी। इसमें 3 पीस तो सामने बैठे हैं, बल्कि 4 पीस। इसमें 4 पीस आ गए हैं और 2 एग भी पड़े हैं माशाल्लाह। ऊपर चलते हैं, इधर कुछ नहीं है, इधर भी कुछ नहीं है। इसमें मादी बैठी है, अंडे दे देगी। और इसमें ये एक पीस है और पीछे मादी भी बैठी है। इसमें 5-6 बच्चे थे, सारे बाहर निकल गए हैं। बाकी ये बैठा है, ये भी निकल जाएगा। चलिए, इसमें हैं 3 है या 4 पीस हैं, 3 पीस लग रहे हैं मुझे। इधर देखें जी, इधर ये हैं 4 पीस। यार ये एक पीस है, इसको पता नहीं फीड नहीं करा रहे, पता नहीं क्या मसला है। बेचारा मर गया। इसमें 4 थे यार, ये अभी 3 बचे हैं। चलो इसको बाहर रखते हैं, इसको बाद में देखते हैं उसका क्या करना है। अच्छा जी आगे चलते हैं। इसमें 2 एग हैं। इसमें मादी है, एक अंडों पर बैठी है। इसमें 3 एग हैं। कुछ नहीं है, वो वाली दूर है मछली नहीं, तो उसमें भी देखते